नमस्कार, मो परिचय शरद चंद्र सेठ, वरिष्ठ शिक्षक प्रशिक्षक, जिला शिक्षा और प्रशिक्षण प्रतिष्ठान देवगढ़। देवगढ़ रे मु 2018 मसीह अच्छी जिलार समस्त प्राथमिक स्कूल शिक्षक मानू प्रशिक्षण देवा एवं शिक्षार उत्तरोत्तर विकास करने होछि आमर दैनंदिन कार्य। देवगढ़ एक प्राकृतिक सौंदर्य भरपूर सहर, सिटी ऑफ वाटरफॉल नाम सारा देश रे परिचय लाभ करिछि। तो या सहित आनंद मार्ग प्रचारक संघ एक विश्वस्तरीय सामाजिक आध्यात्मिक संगठन विश्वर 182-83 देश रे कार्यरत। तो आम देवगढ़ को सुदूर रूस, बेलारूस, किर्गिस्तान, आर्मेनिया, इंडोनेशिया 18 जन विदेशी विदेशिनी आईस्तिले प्रधान पाठ प्राकृतिक सौंदर्य परिदर्शन करथिले एवं देवगढ़ चारिआडे घूरी घूरी यार सौंदर्य को अति निकटरू ऑब्जर्व करथिले। ता सहित स्कूल रे पाठ पढ़ुवा कुनी कुनी कलाकार मानकु प्रतिभा से मानकु उत्साहित करके तांकर नृत्य गीत शुणिथिले। आम सहित एते घनिष्ठ भाव में मिसी जाइथिले जे आज मध्य से सुदूर रूस, बेलारूस, आर्मेनिया से माने आम सहित संपर्क रे जोड़ी हेकी अछंती। आउ ए प्राकृतिक सौंदर्य प्रधान पाठ देवगढ़ पहाड़ पर्वत ए सबको से माने आज भी भल पाउछंती। आउ ए वीडियो आपण माने निश्चित भावे देखंतु, या को शेयर करंतु, लाइक करंतु एवं आम माननको अधिक अधिक प्रेरणा दियंतु, जहाँ द्वारा कि आमे आपण माननको पई एभली आगामी दिन रे वीडियो प्रस्तुत करिवु। धन्यवाद। To learn from him about the science of microbiota that he has been researching for many years. And we met him and we participated in a conference about microbiota science. And we met his family. We stayed in an Indian family. We are very joyful to live in India. We're here for around 3 weeks now. And so we traveled around India and we met many interesting people. We love food, we love nature, we love monkeys. And it was a wonderful How you feel after seeing this waterfall? The waterfall was a quite interesting experience. We climbed the mountain in search of it and then descent to come here. And it was a real miracle because as we reached it, there was a wonderful rainbow in waters, and it was like a divine sign that we finally reached a beautiful place. Thank you.